किताब आई है ताना बाना, जो मेरा काव्य संग्रह है, और साथ में इसी में हर कविता के साथ मैंने अपना एक रेखांकन स्केच बनाया है। तो इसी में से मैं एक कविता लेती हूँ आपको सुनाने के लिए, रूट कैनाल। ये मैं आपको बताना चाहूँगी कि एक बार मैं डेंटिस्ट के पास गई थी और डेंटिस्ट से मैंने पूछा था कि रूट कैनाल ट्रीटमेंट होता क्या है। तो जो उन्होंने मुझे बताया कि वो रूट्स को डैमेज करते हैं, जो दर्द कर रही होते हैं दांत, उसको रूट्स को डैमेज करते हैं और उसके बाद फिर उसके ऊपर आवरण चढ़ा देते हैं नकली, जिससे कि वो एक तरह से वो डेड दांत होता है और उसका दर्द ख़त्म हो जाता है। तो मैं डेंटिस्ट के बाहर ही वेट कर रही थी और मुझे यही चीज़ कविता में निकल के आया और मैंने वहीं पर बैठ के पर्स में से निकाल के एक कागज़ पर ये कविता लिखी थी। तो ये एक्चुअली रूट कैनाल, ये आप देखें तो ये संबंधों का जो दर्द होता है उसके ऊपर ही लिखी गई है। बरसों से पाले दुखते दांत को पहले बेहोश किया उसने, फिर नुकेले नश्तरों से विदीर्ण कर दी सारी रूट्स। अब दांत डेड था, दर्द का नामो निशान नहीं, फिर बारी थी आवरण की। उसने, मतलब डॉक्टर ने, ठोक पीट कर एक नकली आवरण चढ़ा दिया है हूबहू। वही रंग, वही रूप, अब खुश हूं मैं अपने डेड दांत के साथ, दर्द से मुक्त, सारे स्वादों के आनंद में मगन। कमाल है, एक छोटे दांत ने सिखा दिया बरसों से पाले दर्दों से मुक्ति का रास्ता। तो ये है कि अगर जो भी हमारे संबंध हैं उनको हम कैसे मैनेज करें जो हमें दर्द देते हैं, और हम कैसे उसको निभाएं, कुछ इस तरफ मेरा इशारा था इस कविता के माध्यम से। अब दूसरी एक कविता और है, सभ्य औरतें, ये स्त्री विमर्श से जुड़ी हुई कविता है, जो हमारे गांव में लोकगीत हैं। देखिए, बरसों से, सदियों से औरतें चुप रहती हैं, बोल नहीं पाती हैं, लिहाज, लोक लिहाज, उनके ऊपर बहुत तरह का प्रेशर होता है। पर अगर आप ध्यान से उनके लोकगीतों को सुने, जो वो बन्ने गाती हैं, जो जोनार गाती हैं, जब बारात आती थी गांव में तो वो गालियाँ सुनाई जाती थी समधियों को, और जैसे सावन में वो विदाई, वो अपने सावन के गीत गाती थी, तो उस समय या जच्चा जब होता है, जब कोई बच्चा होता था तो जच्चा गाती थी, उस समय ठोक के अपने सास और नंदों को सारी बातें सुना देती थी। तो ये मेरा ऑब्जर्वेशन था जिसको मैंने इस कविता में ढाला है। मेरी कविता का शीर्षक है सभ्य औरतें। चुप रहो, खामोश रहो, सभ्य औरतें चुप रहती हैं, कुलीन स्त्रियां लड़ती नहीं, भले घर की औरतें शिकायत नहीं करती, सहनशीलता ही औरत का गहना और वे गहने पहन रहे हैं, निभा रहे हैं दोनों कुलों की लाज, पिटने का दर्द, तानों का दर्द, बच्चे जनने का दर्द, रेप का दर्द, एसिड फेंकने का दर्द, चुप है सभ्य औरतें। वे ढोलक की थाप पर गा रहे हैं सोहर, गा रहे हैं उठती पीर को, उलाहने दे रही हैं हंस हंस ननद को, सास को, ये कंगना मेरे बाबुल की कमाई का, ठेंगा ले जा ननदी लाल की बधाई का। वे गा रहे हैं बन्ने विदाई के गीत, पराए कर दिए जाने का दर्द, भैया को दिनो महल दुमहले, हमको दियो पर दे सिरे लखी बाबुल मोरे। सम्मानित बरातियों की जीमती पंगत के ऊपर, ढोलक की थाप पर वे साध कर फेंक रहे हैं सुरीली तानों के, सुरीली गालियों के पत्थर, वे गा रहे हैं जोनार, समधी हो गए रे नचनिया कैसे सपरे, सावन में याद कर रहे हैं अपना बचपन, छूटी गुड़ियाँ और सहेलियाँ गा रहे हैं मायके में भुला दिए जाने का दर्द, झूले पर आसमान तक पींगे बढ़ाती कितनी चालाकी से रो रहे हैं, अम्मा मोरे बाबुल को भेजो रे, सीने पर रखी शिला
ढोलक की थाप पर पिघल रही है कतरा कतरा। ये मेरी किताब है जिसमें मैंने इस तरह से हर किताब में अपनी कविता लिखी है और हर कविता के साथ मैंने इसमें स्केच बनाए हैं। ये मेरी तानो बना जी, थैंक यू। सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर मोर अपडेट्स।